हाय फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं 24 आवर A to Z ईटिंग चैलेंज। स्टार्टिंग करते हैं हम मॉर्निंग से नाउ ब्रेकफास्ट। आई भी हो। अरे हमें तैयार करके क्यों बैठा हुआ है? चैलेंज करेंगे कौन सा? A to Z चैलेंज। फिर तो बहुत मजा आएगा, लेकिन कौन सा? ईटिंग चैलेंज, A to Z eating challenge आएगा। वो भी 24 आवर। अरे तीनों साथ में। तीनों कंबाइंड। कंबाइंड। तो चलो स्टार्ट करते हैं, लेकिन A to Z है तो तुम अपना अपना वर्ड चूज कर लो। A और B में से ऐसे ऐसा 2 लेटर option चलेंगे। हाँ, हाँ, ऑप्शन नहीं मिलेंगे, एक बार शुरू कर लो, सीरीज चलेगी फिर A B C D या एक से होता है तो मैं एक कर। A फॉर आयु, B फॉर पीहू, ठीक है ना? लेकिन खाने में आएगा क्या? खाने में आएंगे 4 तरह की चीजें, हेल्दी फूड, जूस, फ्रूट्स, हेल्दी आएगा क्या? जंक फूड। अच्छा ठीक है। तो टोटल 26 आइटम्स हैं और और इसमें 2 डेजर्ट भी है। तो हर आइटम में 6 तरह के आइटम सब रैंडम है, ठीक है ना? चलो। और ब्रेकफास्ट में लंच आ सकता है, लंच में डिनर आ सकता है, कुछ भी। तो सबसे पहले A और B, A और B, हाँ। ठीक है, डिसाइडेड है। डिसाइडेड सी है। और डी भी ऐसे होगा। हाँ। लेकिन फिर अगर मुझे अच्छा नहीं लगा तो? खाना पड़ेगा, जो भी मंगाया है वो तो। तुम्हें अगर एक्स्ट्रा मंगाना है तो तुम एक ही राउंड में 2 मंगा सकते हो। अच्छा, और भूख लग रही है तो ठीक अच्छा, है। हमको चूज करने को मिलेगा या फिर ऐसे? नहीं, तो अब सीरीज शुरू होगी, A B C D E F ऐसे चलेगा। पी में आ रहा है। बाद में पी से पिज्जा जरूरी नहीं है, पी से कुछ भी हो सकता है। क्यों? पी से पास्ता भी हो सकता है, पी से पोटैटो भी हो सकता है। मुझे पोटैटो नहीं आपका पता। नाम? सॉरी। चुप रहे। चलो मैं लेकर आती हूँ A और B। हाँ, हाँ, सी डी एक साथ ले आऊं क्या? पसंद नहीं आया तो हाँ ले आओ। ले आए? मम्मा, ऑर्डर आया है, क्या? सी और डी भी एक साथ ही रेडी कर देना। ठीक है। और तब तक तुम तुम्हारे रूम की हालत ठीक कर लो। चलाइयो, लग जा काम पे। ओए, दोनों लगो। और है ना, हेलो, हाँ। सोच लेना क्या आएगा, मैं लेकर आता हूँ। देखो तो आयु क्या लगता है ए बी सी डी में क्या होगा? देखो ऐसा लग नहीं रहा है कि मम्मी पापा इतने बुरे हैं कि वो पहले ही लंच डिनर वगैरह दे देंगे। लग रहा है अभी तो शायद कुछ जूस वगैरह आ सकते हैं। जूस या ए से क्या क्या जूस आएगा? एप्पल जूस। जूस या मिल्क। ए से आलमंड मिल्क आ सकता है। मम्मा आ गई। सोचो क्या होगा? मुझे नहीं पता। आप कटोरे में क्या लाए हो? A से आलू पूरी। A से आलू पूरी ठीक है चलो, मेरा तो लंच और B से बनाना। लो ट्रे पे रखकर अच्छे से खाओ ना बेटा, फील आता है। हेल्दी फूड खाएंगे। पापा COD भी ले आओ। हमें शेयर कर सकते सी COD और भी आ डी, गया। सी और डी। नहीं। आज पीहू का फ्रूट डे बन जाएगा। D से कौन लाए? वाह, आलू के लिए कॉर्न चाट। मेरा व्रत तोड़ी है। ड्रैगन फ्रूट कट कर देती हूँ। अच्छा नहीं लगा मेरे को तो मैं नहीं खाऊंगी। मतलब है ना, दोनों की बैठाकर यहाँ सेवा कर रहे हैं हम, और ये देखो भाव खा रहे हैं। अच्छा नहीं लगा तो मैं नहीं खाऊंगी। वैसे हाँ, ब्रेकफास्ट बेड में मिल रहा है हमें। पार्टनर कौन कौन है? कोई नहीं है, जाओ वहां जाओ। अरे नहीं, पार्टनर है भाई। हेलो, हम क्या खाएंगे? हम, मेरा आयु पार्टनर, मम्मा की पीहू। वेरी गुड। चल तो अपन ट्राई करते हैं। हमारा भी तो यही होगा। आखिर 26 आइटम बनाए हैं मैंने। बनाए हैं। वो भी आपने? तेरी टीम में होना मैं। हाँ, अच्छा बनाते पापा। चलो पीहू खाओ, ये आपका, ये मेरा। खा लो प्लेट ट्रे पकड़ो। आज पीहू का फ्रूट डे बनने वाला है। पापा नहीं, और कितना मजा है ना कि सारे फ्रूट पीहू के। सारे फ्रूट्स आ जाए। एक मिनट। ए बी सी डी ई एफ। एफ से क्या फ्रूट होता है? फिर फ्रूटीज हो गया आप लोग। कुछ भी आ सकता है। देख, फ्रूट चाट। फ्रूट नहीं, चाट, हाँ। मैं नहीं खा रही फ्रूट चाट। देखो अब तो जो सीरीज कौन शुरू हो चाट गई। तो ऑसम है। पापा ये भी औसम है। मीठा है भी। बहुत मीठा है। बट हमारा तो पीहू फ्रूट खाने से तो हेल्दी होते हैं। हम्म, ऑयली खा रहे हैं। ऑयली है। घर का बना हुआ ना, घर जंक का फूड तो बना नहीं है हुआ। ना। ऑयली है। आपको पता है एक तरीके से ना, आप गंदा खाना खा रहे हो, हम घर का खाना खा रहे हैं, आप बाहर का खाना खा रहे हो। कुत्तों भी। क्या लॉजिक लगाया है? हाँ तो ये भी काटा घर पे है। मैं सोच रहा था आप ये बोलने वाले हो। अच्छा पीहू कान बंद करके बैठी, मैं नहीं सुन रही, जो मर्जी बोलो। मैं थोड़ी सी कॉर्न चाट और खाता हूँ, और फिर तुम दोनों रेडी होकर बाहर आना, ठीक है? तुम जब तक नहा लो, रेडी हो जाओ, फिर उसके बाद अपन आगे का चैलेंज करते हैं, ठीक है? फ्री हो अभी तुम 2-3 घंटे। ओके। हमको कुछ नहीं खाना। मिलेगा ही नहीं, किचन तो मेरी चलेगी। किचन में अलाउड भी नहीं हो तुम लोग। हाँ। क्यों? क्योंकि क्यों, वहाँ क्यों? मैंने सारी सेटिंग कर रखी है। पानी तो भी सकते हैं। हाँ, पानी में दे दूंगी। चलो चलो मम्मा चलो। चलो दे दो, ट्रे दे दो। यार एक क्या चैलेंज हो रहा है? ऐसे भी चैलेंज होने चाहिए। आप आलू ही खा रहे हो। ब्रेकफास्ट में यही तो है बेटा, इसके बाद तो कुछ मिलेगा ही नहीं मुझे। चलो चलो मम्मा, नेक्स्ट राउंड। हाँ। ABCD हो गया है, EFGH। अब इनके- लंच में 4 आइटम या 2 ही बहुत है? चाड़ना क्या दो बहुत है। फिर मेरे एक आ जाए तो मैं क्या खाऊंगी?
4 ठीक है, तो मम्मा EFGH की तैयारी कर लो आप। हाँ मैं जाती हूँ तैयारी करने। मम्मा हम रेडी है। नहा लिए हम। हाँ क्या हुआ भाई, क्या हुआ? हम नहा लिए, हमने मेरा काम कर लिया। अच्छा, अब भूख लग रही है, तो लाओ 2 आएंगे। E और F और G और H। ठीक है चलो, मैं भी लेके आता हूँ। तो E और F आ गए हैं। U, क्या? U, E और F उल्टा हो गया ये तो गड़बड़ हो गई। ई से क्या आया है? E से आया एस्प्रेसो कॉफी, और एफ से फ्राइड मोमोज। उल्टा हो गया। यार मेरे को ये चाहिए थी। आ जाओ मम्मा, ले आओ, मैं हेल्प करूं। चलो G और H भी आ गया। पीयू क्यों सैड है? मेरे को ये चाहिए था। अरे तू मोमोज। बट मेरे को कॉफी, वो कॉफी बिल्कुल नहीं पसंद। और उल्टा हुआ, एक और हो गया। क्या? हॉट चॉकलेट किसके आया? ABCDEF G जी से क्या है? गट्टे की सब्जी और रोटी। गट्टे भी नहीं पसंद है। आयो यार, और जो पसंद है हॉट चॉकलेट। वो मेरे आ गया। दीदी इस वाले को चेंज कर लो। नहीं सॉरी चीज कुछ नहीं होगा। हाँ, मेरी मील यहाँ पर, आयु की मील वहाँ पर। अच्छा मील ही हो गई। आपके लिए मील है, मेरे को ऐसे चाहिए। मेरे लिए मील नहीं है। तेरे लिए कंप्लीट मील है, नहीं पूरा लंच है बेटा। कॉफी बाद में पी लेना वैसे पहले। आप आयु के पार्टनर हो ना? हाँ आप उसको कॉफी में हेल्प करा सकते हो। वो वैसे आयु का फिर पार्टनर। हम क्या खाएंगे? फ्राइड मोमोज। तो कॉफी नहीं पी रहा? वाओ। इतने नाटक भी नहीं है, इतनी अच्छी बनी है कॉफी। मेरे को नहीं। मैंने बनाई है एस्प्रेसो घर पे, वो भी। कड़वी है। तो कॉफी कड़वी होती है। हाँ आयु आवाज आ रही है। पापा मम्मा एक बार फिर से आवाज निकालना तो। उई, खचर पचर। क्रिस्पी क्रिस्पी मोमोज। लेकिन अपने को ना आज है ना मील ज्यादा करने पड़ेंगे। ब्रेकफास्ट लंच डिनर नहीं होगा, अब लंच के बाद एक सेकंड लंच भी होगा, फिर एक इवनिंग ब्रंच भी होगा। एक ब्रंच कर लेंगे, एक इवनिंग स्नैक्स कर लेंगे। स्नैक्स नहीं है वो, तो जो भी आएगा वो आएगा। सपर सपर। हम तो डिवाइड कर रहे हैं ना, वो इनकी किस्मत है। तो ये ब्रंच समझ लेते हैं अपन। इसके बाद क्या करना है? देखो आज सब भूल जाओ, ब्रंच लंच ब्रेकफास्ट सब भूल जाओ। इसके बाद क्या है? एच तक हो गया। IJKL आई से सोचो क्या आ सकता है। आई आइसक्रीम तो नहीं होगी क्योंकि विंटर चल रही है। हो भी सकती है। काश होती। बेचारा पहले से सैड है, क्योंकि हमने फ्रेंड्स यहाँ कोटा में सर्दियां बहुत होती हैं, तो आइसक्रीम इनकी 1 महीने पहले से बंद हो चुकी है। और आप भी जहाँ पर ठंड पड़ रही है, आइसक्रीम प्लीज बिल्कुल मत खाना। अभी 2 से 3 मंथ ब्रेक। आई सोच रहा होगा क्या से क्या हो गया मेरे साथ। कोई बात। हॉट चॉकलेट जाकर कॉफी आ गई, मोमोज जाकर गट्टे की सब्जी आ गई। बोलो वाह वाओ, और चिढ़ा। अच्छी है। मैं तो तुम्हें बता रही हूँ फ्रेंड्स को, ये बहुत अच्छी है ना फ्रेंड्स? पूरी एक रोटी फिनिश करनी एक है। रोटी फिनिश करनी है आपको। यूं यूं मत करो। नो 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 मत गट्टे करो। नहीं पसंद। ऐसे नहीं पियो, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ये वाला। सब्जी इतनी अच्छी तो बच्चों है। को सारी वेजिटेबल्स खानी आनी चाहिए। हर चैलेंज में मम्मा सेम बात बोलती है। 6 साल से तुम्हें सिखाती आ रही हूँ, अब तो सीख जाओ सब्जी खाना। फ्रेंड्स आप भी सीख गए ना? बहुत सारे फ्रेंड्स के कमेंट आते हैं मुझे तो। हाँ, और बहुत सारे पेरेंट्स के भी कमेंट आते हैं, थैंक यू सो मच जो हमारे बच्चों को वेजिटेबल्स खाना सिखाया। तो सीखो आगे वेजिटेबल खाना। आप क्या खा रहे हो? अरे तुमसे मोमो फिनिश नहीं हो रहे क्या? हम हेल्प करें? हैं आयु? हाथ नहीं, डोंट टच। यू आर ब्रेकिंग द रूल्स आयु। वरना चैलेंज से आउट, फिर गट्टे की सब्जी खाना रात को डिनर में। यही मिलेगा जो बना हुआ है बस। क्योंकि मैं भी चैलेंज करते करते थक जाती हूँ यार। इतना सब कुछ अरेंज तूने करो, मम्मा सेटिंग को करो। वो हॉट चॉकलेट नहीं पिलाया? पी लो ना। मेरा सच में पेट भर गया। पेट ही भर गया। देखो नीचे अच्छे से मिक्स करो उसको। मम्मा चॉकलेट चॉकलेट नीचे नीचे रह गई। चॉकलेट ही चॉकलेट। आयु आयु की नजर इधर है। मेरी ड्रिंक मामा पी मत जाए। आयु के सामने नहीं पीती यार, मेरा मन नहीं कर रहा आयु के सामने पीने का। अरे अगले राउंड में उसके भी अच्छा आयु, आएगा। सुन टेंशन मत कर, कल तेरे को सुबह उठते ही सबसे पहले हॉट चॉकलेट मिलेगी। हाँ, ये मेरा प्रॉमिस है। कल तो सब हेल्दी चलेगा, आज खा लिया सारा जो बेचारे कचरा का खाएंगे। मन है यार। मैं आयु दूध ही तो है, हॉट चॉकलेट तो दे सकते हैं। मुझे तो है। पिज्जा भी दे ही दो, सब्जियां ही तो है। सब्जियां ही तो है। देखो फिर अगले संडे पक्का। ये क्या बात हुई? ये देखो आयु को कल मिल जाएगा, मेरे को अगले संडे मिलेगा। क्योंकि देखो पिज्जा है ना, तो क्या? एक 1 वीक का गैप होना चाहिए। अब क्या करना है हमको? होमवर्क। अभी अरे तुमने यार। होमवर्क नहीं किया ना, जाओ अब होमवर्क कर लो। 12:30 होने वाले, अब 3 बजे मिलते हैं। 2 बजे मुझे तो भूख लग रही है इसके बाद भी। पेट हुआ 2 घंटा कंट्रोल कर लो। 2 घंटे तो कंट्रोल कर रहा हूँ। अच्छा ठीक है, चलो, चलो, चलो। 2 बजे मिलते हैं, चलो। अब तो मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं कर रहा पढ़ाई करने का। क्यों? मैं सैड हो गया। फ्राइड मोमोज भी नहीं मिले मेरे को। अरे कोई बात नहीं ना,
अभी पूरा पूरा चैलेंज बचा है, आधा भी नहीं हुआ अभी तो। अगर अभी गर्मियाँ चल रही होती ना तो मैं इतना खुश होता। आइसक्रीम ही आती फिर तो। अरे 2 बज गई भाई। आयु पीयू तुम्हारा होमवर्क हो गया क्या? हाँ हो गया, हम तो यही बैठे हुए थे। अरे बैठे हुए थे, अरे मतलब कर कुरा कर बैठ गए। कर कुराकर बैठे थे। वेरी गुड। तू तो मेरी टीम में, तू इधर आ जा। ओह काय को आजा। काय को आजा मतलब? हाँ अभी क्या क्या राउंड है अब? ABCDEFGH हो गया, IJKL। आई से आइसक्रीम तो नहीं आ रही मम्मा। आई से ले आई में। फिर आयु को तो खाना ही खाना मिल रहा है। आज आयु अच्छे से पेट भर कर खाना खाएगा। सिर्फ 5 सेकंड। जे जीतूला नहीं भूल गई। मैं भूखी रहूं। हाँ पीयू को कुछ नहीं चाहिए भाई। लो फिर पीयू के पीने का आया। जीरू। नहीं जलजीरा। पियो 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 हेल्दी। मेरे को नहीं, भाई मैं हेल्दी खा रही हूँ। और आयु खाना ही खा रहा है। आयु खाना ही खा रहा है। पापा आप भी खाओ इडली। प्रस्थान नहीं शुरुआत। प्रस्थान क्या होता है? प्रस्थान मतलब जाओ। और सांभर भी लगाओ। इसमें चिढ़ाने की जरूरत नहीं है। पियो का मन कर रहा है इडली सांभर खाने हाँ। चिढ़ा रही भी नहीं हूँ आयु मैं। अब तेरा मौका अच्छे से चिढ़ा चिढ़ा कर खाने का। वाओ दीदी क्या टेस्टी है। हाँ दीदी बहुत अच्छा है। हाँ बहुत अच्छा है पियो दीदी। मैं तो सांबर में ना ऐसे ही अड़ा के नहीं, ऐसे डुबा के खाना चाहिए। देख इडली सांभर तो मैं वीक में भी बना सकती हूँ, है ना, इसकी टेंशन मत करना। बहुत टेस्टी। ऐसे नहीं करते, गलत बात है ये। हाँ जलजीरा। तुम्हारा तो पेट ही नहीं भरेगा इससे। हाँ मेरा वैसे ही पेट भरा हुआ था। कोई बात नहीं, कभी कभी खाली पेट भी रखना चाहिए। नेक्स्ट वाला बहुत अच्छा है। ज्यादा पेट भर गया। KL के से आयु क्या आ सकता है तेरा? किटकैट। ले आओ मैं के। काई। किटकैट? हाँ चॉकलेट ABCD थोड़ी हो रहा है। किटकैट वाला वॉफल भी तो आ सकता है। किटकैट वाला वॉफल। वाह वाह इतना दिमाग तेरी मम्मी ने नहीं लगाया। हाँ। तो टेंशन मत कर। सपने मतलब देखो ऐसे देखो काश तो। काश लगा लेती। हाँ चलो मैं K और L लेकर आती हूँ। एल से क्या आएगा? सोचो। लौकी। लीची। नहीं, ओ हाँ लीची आ सकती है। लौकी आएगी। नहीं मेरे को नहीं खानी लौकी। फ्रेंड्स देखो आपको मजा आ रहा है ना हमारे वीडियो में, तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना और बटन ऐसा रखना सब्सक्राइब का, ठीक है। बेल आइकन भी ऑन करके ऑल कर देना। मम्मा ले आओ L। लड्डू। अरे स्वीट डिश राउंड हो गया ये तो। लड्डू और खीर। ओ कैसे खीर और लड्डू। डेजर्ट क्यों आ गया लेकिन अभी? हाँ तो चलो मैं जलजीरा पी लेती हूँ। मैं इडली खा लेता हूँ। मैं लड्डू खाऊंगी। खीर खाऊंगा। वाह वाह, सबको एक एक मिल रहा है। वैसे चैलेंज आयु पीयू के लिए कराया था, मजे हमारे भी होते हैं, लेकिन इस बार है ना बहुत सारे पापा मम्मी के कमेंट्स आएंगे क्या? कि अगर उनके घर में बच्चे ऐसा बोले कि हमें भी 26 आइटम खाने हैं एक दिन में, भाई अपन तो शूट कर रहे हैं इसलिए बना रहे हैं, हम वीडियो बनाते हैं इसलिए करते हैं ना, तो आप ऐसे घर पे डिमांड मत करना। और आपको डिमांड करनी भी है ना तो आप A से लेकर Z को ना 3 दिन में डिवाइड कर देना, भाई 7-8 आइटम तो खा ही सकते हो एक दिन में, क्योंकि देखना अभी बाकी का आइटम में इनका पेट भर जाएगा, फिर इनकी इच्छा भी नहीं करेगी। भर ही गया मेरा तो। हाँ चलो ठीक है, अब तुम क्या करोगे? अब हम खेलने जाएंगे। खेलने जाओगे? खेलने जा रहे हो? साइकिलिंग। जाओ अभी 2 घंटा साइकिलिंग का कराओ। 2 घंटा? अब अपन मिलेंगे 5-5:30 के आसपास, ठीक है? जाओ सफर। आजाद। ओह आजाद। अभी भागो। भागो भागो भागो। साइड। रेस लगाई दीदी आज। नहीं पीयूष आप रेडी कर लो, वो आने वाले हैं। कर रहा हूँ। आ गए तुम खेल कर। हाँ। मामा अब हमको बहुत भूख लग रही है। भूख लग रही है? दे दो फटाफट से। अब कौन से लेटर से तुम्हारे? M और N। पीयूष रेडी है? हाँ बस रेडी कर रहा हूँ। जाओ तुम दोनों हाथ धोकर आओ, पापा लेकर आते हैं फिर। ठीक है आ गया। आ गए। आ गया तुम्हारा M और N। एन से नींबू पानी, एम से क्या? N से नींबू पानी नहीं है, अच्छा, N से N। नाचोस है, M से मोहितो। वही तो है ये। हाँ M और और N। N। ओहो। आयु को तो पसंद मेरे है को तो पसंद है। मोहितो। और पीयू के आए हैं नाचू। कोई बात नहीं, नाचो से बुरे नहीं होते। बुरे नहीं होते ना। हाँ ठीक है, एंजॉय। खाओ खाओ एंजॉय। आहा, जब बाहर से खेल कर आओ और मिल जाए मोहितो तो दिन ही मोहितो बन जाता है ना आयु? अरे नींबू बस ऐसे डिजाइन के लिए होता है वो। नहीं पर मैं नहीं छोड़ता। आयु नींबू का फैन है। आयु को नींबू इतना पसंद है कि है ना, ये नींबू के अचार में भी ऊपर से नींबू डाल के खाता है। हाँ मैं रोटी के ऊपर भी नींबू कई डालती बार तो रोटी पर जैसे अपन घी लगाते हैं ना, उसके ऊपर भी नींबू लगाकर खाता है। पता नहीं क्या शौक है नींबू का। हूँ। नींबू इज वेरी टेस्टी। वैसे कैसे बनाया मैंने? ये पापा ने बनाया आज मोहितो। और नाचोस मम्मा ने नहीं बनाए।
नाचोस बाहर से आया है ऑब्वियसली। मम्मा मार्केट गई और लेकर आई। इतना बड़ा काम किया। चल पियो, मुझे तो खिला, मैं तो तेरी टीम में हूँ। हाँ यार, अच्छा हाँ यार, लो लो। अच्छा हाँ यार, तो आपको अच्छा, नाचोस हाँ नहीं यार। मिलेंगे। पापा ने तो पहले खा लिए होंगे। चीटिंग नहीं करता मैं तुम्हारी तरह। इकट्ठा हो गया खूब सारा। ये नींबू डाला ना? वैसे आज मजा तो आ रहा है चैलेंज में, जो भी बोलो। आपको कैसा लग रहा है लाइक कर देना मेरे को, है ना? आपको अच्छा लग रहा है तो। वैसे पापा इसके बाद तो नेक्स्ट राउंड में ले ही आओ ना, मेरे को भूख लग रही है। अच्छा मैं लेकर आऊँ? मैं ला रहा हूँ। एम और एन गया, अब क्या बाकी और है? O और P। O और P। भूख लग रही है तुम्हें? लाता हूँ मैं, रुको। क्या और पी अब क्या है? पियो, बस तेरी विश पूरी होगी। ना पिज्जा है ना पास्ता है। मेरे को ओ से तो उम्मीद भी नहीं सोचो थी, क्या अच्छा होगा, सोचो क्या होगा, तू तो क्या आया है? सोचो सोचो। कुछ हल्का सा है। हल्का सा। हाँ, हल्का सा है। पाइनएप्पल और ऑरेंज। पी से इतनी उम्मीद लगा रखी थी, या तो पिज्जा होगा या पास्ता होगा मैं या इतनी खुश थी कि मेरे पास पी है और आप पाइनएप्पल ले आए। मैं सुबह से फ्रूट से खा रही हूँ। हाँ, आज फ्रूट डे बनाओ। फ्रूट डे। लो यू। अच्छा, ये ऑरेंज तो अपनी टीम का है ना? मेरे को तो वैसे भी उम्मीद नहीं थी ज्यादा उससे। 2 मैच खेलूंगा, मेरे को मजा आता है। मगर टंग ही तो कट जाती है इससे हमेशा। मेरी भी, मैं भी इसलिए कच्चा पाइनएप्पल नहीं खाता, जूस पी लेता हूँ मैं पाइनएप्पल का। और मैं ऑरेंज पे तो ऐसा कर देता हूँ, मत करना। आँख साफ हो जाती है इससे। खुद की हिसाब करो, दूसरों की क्यों कर रहे ठीक हो? करते हैं। पाइनएप्पल बस इतना बहुत है। खुद के कर अच्छा रहे हैं। उधर से उधर करते हैं। मीठा पहुंचेगा ही नहीं। खा लो खा लो। पापा ऑरेंज। हाँ, ऑरेंज मोहितो। अरे यार, लो अब मसाज ही कर दो मेरे फेस की। आ जाओ। अरे मम्मा लगाती है, पता है? ये तोड़ के, हाँ तोड़ के ये सुखा थोड़ी। कर लगाती है मम्मा। तोड़कर सुखा कर इसका पाउडर बनाती है, फिर इसका पेस्ट मुंह पे लगाती है। बेसन में लगा लो, हाँ, स्क्रब बन गया। स्क्रब बन गया। तुम्हारे थोड़ी पैसे ही खर्च करते रहेंगे मार्केट से ला कर। आप पैसे खर्च नहीं करते मम्मा? मैं तो घर के जुगाड़ू काम करती हूँ। हाँ जो भी सब्जी हो ना घर में, फ्रूट कटा, उसके बाद पे। का छिलका मुंह पर। पाइनएप्पल का छिलका, मुंह पे। पाइनएप्पल फिर तो मुंह ही छिल जाएगा। बनाना। पपाया का छिलका, पपाया, हाँ। बनाना, पपाया, टमाटो, टमाटो। पटेटो। नहीं पोटैटो तो बस आंखों पर करेले रखकर उसके ऊपर पाव रख देते हैं। करेले पे पाँव। आजकल तो है ना, मतलब मम्मी ऐसे भगोड़ी लेते हैं, उसके ऊपर पानी डालते हैं, करेला रखते हैं, पुदीना रखते हैं, उसके ऊपर पाव डाल देती है पुदीना, और ऐसे रख के बैठ जाती है और बाद में गरम हरा करके हरा। लाती करेला, नीम, वो सब उसका जूस बना लो, उसे पैर रख कर बैठ जाओ, है। टीवी पैर रख देखो। के बैठ जाओ। इसके पैर में मुंह है। हाँ पता है अपनी स्किन है ना, किडनी का काम करती है। स्किन किडनी का काम करती है। जय हो डॉक्टर रुचि जी। स्किन किडनी का काम करती है। मम्मा की स्किन में किडनी आए हैं। ठीक है चलो अब अब डिनर के वक्त मिलते हैं, जब तक तुम कुछ कर लो। हाँ, हम भी डिनर रेडी करते हैं। अभी 6 राउंड है उसमें यार, एक 6 राउंड मतलब 12 6 आइटम। 6 आइटम। पर पर्सन। पी तक हो गया ना? QRSTUV। 6 राउंड हम एक साथ लाने वाले हैं, फिर तो हमें वो प्रिपेयर करने हैं। तो तुम तुम्हारा टाइम पास कर लो थोड़ी देर। किचन में मत आना, किचन में नो एंट्री। चल, ठीक है तो चलो। पहले भी नहीं थी। तुम्हें जो करना है करो, आजाद। और हम पहले भी भाग गए थे आजादी लेके। हाँ, जाकर जाओ, IUP शो देख लो। चलो ये आईबी शो देखने में। चलो पापा, ये काम करो, पहले हाँ। तो मेरी आंखें खराब कर दी। दीदी मेरे को तो मजा आ गया, मेरी मोहितो तो बहुत टेस्टी थी। हाँ मेरे नातुस भी बहुत अच्छे थे। मुई तो आपकी कम बनी थी। यही बैठ जाता। अच्छा बताओ क्या करना है? चल गेम खेलते हैं। IUP हो। आ जाओ, भी डिनर लग गया। आ गए। हमें तो ये लग रहा है हम आज खानसा में हैं। हाँ, बनाए बस जा रहे हैं। तुम्हारे लिए रेडी करते जा रहे हैं चीजें। अरे वाह। अरे वाह, आजा बेटा आजा। तो अरे रामेन- एक और राउंड है, वो तो पहले ले आ इनके बैठने से पहले। दीदी की होगी ना? क्यों आयु का है और क्यों आयु का है? और मेरा आयु का स्पेशल चीज खाने को मिलेगी। ये और क्या है? मेरा है। ये क्या है? क्यों से ये क्या है? क्या है ये? क्यू से सोचो क्या हो सकता है? सीसी। सी नहीं, क्यू। क्यू है किनुआ। टेस्टी है। और आई थिंक ये भी टेस्टी ही होगा ऑब्वियसली। रामेन तो मतलब ये लोग पागल है रामेन के पीछे। तो ये क्या है? ये क्या है? स्ट्रॉबेरी और क्यू टमाटो सूप। RST। एस तेरा है? मेरे को वैसे टमाटो सूप दी बस, मेरे को हॉट एंड सॉस। तो ये काम करना, रामेन में टमाटो सूप नहीं। डाल ले, टमाटो रामेन हो जाएगी। नहीं, और U और V भी आ गए। यू और वी क्या है?
सोचो यू से क्या हो सकता है? पता नहीं। उत्तपम। और वी से वड़ा पाव। वी मेरा, अरे वाह। वी तेरा? हाँ, यू और वी। तो पापा आपको उत्तपम खाना पड़ेगा। हम आयु खाएंगे सुबह में वड़ा इडली खा रहा था। अच्छा आयु ने अरे ये सुबह पूरे मील ही आ रहे हैं। हाँ तो हम खाएंगे रामेन, सूप एंड वड़ा पाव। यार रामेन। पापा आपको क्यों मूड खराब हो रहा है? क्या क्या खाने का मन है? वड़ा पाव। वड़ा पाव। अपनी प्लेट पर नजर रखो ना। अच्छा तो मैं मेरे पापा का खा लेती हूँ ना। हाँ, पहले ये पापा का ले, खा लेती हूँ। क्योंकि पापा अटैक कर सकते हैं, तो हम पहले ही खत्म कर ले। मैं तो पीऊंगी सूप। रामेन के तो ये ऐसे दीवाने हो रखे ना, जब से हमने वो बनाया ना स्पाइसी नूडल वाला। उससे पहले से उससे पहले से भी खाते थे। लेकिन हमने वो आइडिया हमें वहीं से आया कि अलग अलग टाइप के रामेन मंगाओ। फिर हमने रामेन कहाँ खाई थी? फिर हम वहाँ गए थे ना, अहमदाबाद में दिल्ली दिल्ली। दिल्ली में गए थे अपन वो कोरियन फूड वाले वीडियो में। अहमदाबाद से लाए भी थे। तो हमें पता ही नहीं था कि भी कोटा में मिलती है। फिर हमें मिल गई एक दुकान वहां से। तो फिर अब ये लोग हर संडे पहुंच जाते हैं। भैया रामेन। अब आप उत्तपम खाओ, बातें मत करो। आप इसमें तो नजर ही मत रखो, हम खाएंगे। स्पाइसी है नहीं? मुझे लगा लगती नहीं है इतनी स्पाइसी। अरे स्ट्रॉबेरी कैसी है? मुझे स्ट्रॉबेरी खानी थी लेकिन। स्ट्रॉबेरी तो मैं भी खा सकता हूँ। पर ये बात है, आज सुबह ब्रेकफास्ट से लेकर मतलब जितने भी हमने ये रखे हैं उसमें फ्रूट्स तो थे। हर उसमें फ्रूट्स आए। ये अच्छा है, मैं पहली बार खा रहा हूँ फिर भी। पहली बार खा रहा हूँ। ये पहली बार खा रहा है। पहले मैंने एक बार बनाया था पर मैंने ही खाया था उस टाइम। मैं तो चलो तब तक उत्तपम पे टूट लेता हूँ। इस बार प्लेट किसका ना अपनी? सबसे बड़ी प्लेट मेरे है, ये देखो। तो मोटे आप ही हो। हर वीडियो में एक बार जरूर बोलेगी ये, सबसे मोटे आप हो। ठीक है। कोकोनट चटनी, स्पाइसी चटनी, सांबर और उत्तपम। वो भी टमाटो ऑनियन वाला। वैसे भी जितने लोगों को साउथ इंडियन पसंद है ना, तो हमारा एक वीडियो बनाया था हमने, नॉर्थ वर्सेस साउथ इंडियन फूड। वो एकदम मजेदार था। उसमें तो इतनी लड़ाई करी थी हमने और इतने अच्छे अच्छे आइटम आए थे। मेरा वो छोले कुलचे तब से नहीं मिले मुझे। कोई बात नहीं, कोई बात मिले तो है। कब मिले बता? लास्ट छोले कुलचे, उसके बाद अपन बुआ के साथ गए नहीं थे वहाँ ट्रेन से, तब खाए थे। अच्छा हाँ खाए तो थे। नहीं। ट्रेन में सुबह सुबह 6 बजे। छोले कुलचे आ गए मेरे, जल्दी उठो। अंबाला स्टेशन पर। उठो जल्दी, सब उठो। सब उठ जाओ, सब उठ जाओ, छोले कुलचे आ गए। मैं तो फिर भी नहीं उठा। हमने कहा हमें खाने ही नहीं है। मैं सो रहा था। सुबह सुबह मतलब 6 बजे कौन छोले कुलचे खाए? वही पापा। पापा द ग्रेट। आई एम नाउ वेरी हैप्पी। बस पिज्जा आ जाता तो मैं बहुत सैटिस्फाइड हो जाती है, बट कोई बात नहीं। अभी भी सेटिस्फाइड नहीं है? बोलो। मुझे बहुत दुख हो रहा है कि पिज्जा नहीं डाला है आपने। मतलब चैलेंज हो गया, फूड चैलेंज था, पिज्जा नहीं आया, पास्ता नहीं आया। अच्छा अब पाइनएप्पल दे दिया। वो डेजर्ट है तो लास्ट बाकी है। एक डेजर्ट आ चुका लंच में फिर ठीक है। और एक बचा है। 2 बचे हैं। एक्चुअली 3 नहीं, एक्चुअली 4, एक्चुअली 5 हैं। 5 कहाँ से हैं? 5 तो कंफ्यूजन तो 2 आप सभी बता दोगे क्या अभी? कंफ्यूज हो अभी। 8 हैं। भूल जाओ सब। अब हाथों ला रहे हो? हैं? हाथों ला रहे हो? नहीं हाथों हाथ के अभी तो खा रहे हो। अभी तुम चेंज तो कर लो, नाइट ड्रेस तो पहन लो। मम्मा आपको भूख क्यों नहीं लग रही? मेरे तो सुबह से बना बना कर ही पेट भर गया। और मैंने तो फ्रूट्स खाकर पेट चलो भरा आप खा है। भी रहे थे साथ में बनाते बनाते। थोड़ा थोड़ा हम टेस्ट तो कर ही लेते हैं, थोड़ा थोड़ा। ये बात मानता हूँ मैं भी, क्योंकि मैं भी कई बार कुकिंग करता हूँ और जब बना रहा होता हूँ ना, उसके बाद वो खाने की इच्छा नहीं करती। कि वो उसी काम में लगे होते हैं, कभी कुछ कुछ टेस्ट करके भी देखना पड़ता वही है। है ना भाई, कोई नई चीज दिखती है ना एकदम से तो आपको खाने का मन करता है, क्योंकि आपको स्मेल आती है। बनाते बनाते आपकी नाक में तो पूरे टाइम स्मेल चली गई उसकी, तो आपकी इच्छा नहीं करती। सही बात है ये होता है। नेवर एक्सपीरियंस्ड। मैं मराठी नहीं हूँ। थोड़ा कुकिंग करेंगे हम तो मैं एक्सपीरियंस होगा, है ना प्रिया मैडम? ये टेस्टी नहीं वाला। चलो हो गया। Yes. तो जॉब चेंज कर लो, नाइट ड्रेस पहन लो और 1 घंटे का ब्रेक लेते हैं, फिर हम स्वीट डिश लाते हैं तुम्हारे 1 घंटा क्यों? लिए। थोड़ा सा पेट में जगह तो लेकिन स्वीट डिश तो खाने के जस्ट बाद खाते हैं ना। अच्छा ठीक है, जाओ तुम। हाँ एक बार चेंज करो, Change कर लो। स्वीट डिश ले आओ, ठीक है? ठीक है। तुम्हारे रूम में लेके आ रहे हैं हम। हाँ अच्छा तुम्हारे ठीक room में है, स्वीट डिश बहुत ही बढ़िया। मम्मी पापा जल्दी लाओ ना स्वीट डिश। हाँ बस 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 आ गई। सोचो W और X से क्या होगा? एक्स से तो मैं गेस कर भी नहीं सकती हूँ। मैं डब्ल्यू से भी नहीं कर सकता हूँ। नहीं कर सकता W से? क्या? ओह वॉफल। और पीहू के लिए X वाली कुकीज। ये मम्मा का जुगाड़ है। देख X बन गया ना। हाँ। ये एक्चुअली स्टिक वाली कुकीज थी, जिसको मैंने जोड़कर X बना दिया। अब क्या करें फ्रेंड्स, एक्स से कुछ मिलता ही नहीं है। कैसी है? कुकी तो है। कुकी तो कुकी तो है है बट एक्स शेप, वो क्या करें अब?
वो मम्मी बहुत अच्छा है। अच्छा है ना मजे आ रहे हैं? सर इधर भी। पियो मैडम, मुझे भी। अरे पीयू पास करना तो वॉफल क्या? क्या? देखना ही नहीं होता जो अपने काम का नहीं है। तो सच्ची में यार वॉफल खाने का तो मन कर रहा है। वॉफल अपन ने किस में दिखाया था? एक वीडियो में दिखाया था शायद। जिसमें हम अपन खाने गए थे बस बाद कार में। नहीं, जिसमें कार में गए थे अपन हाँ खाने। कार में खाना। गुजरात फूड ब्लॉग में है। उसमें भी दिखाया था, एक बार अपन कोटा में भी गए थे। पापा मैं भी हूँ। पापा सारे खाने जा रहे हैं। मेरा तो हो गया, मेरे को और नहीं खाना ये कुकी। चलो ठीक है, खत्म हो गया चैलेंज। ओके क्या हुआ? अभी तो- YZ वाइजी। ऐसे बहुत ही मजेदार है पियू। क्या जी है? तो सोच क्या हो सकता है जी से। सब ले ही आए। रखा ही था पहले से रेडी। ये लंबा लंबा क्या है? आयु की तो ऐश है। योगर्ट है, दिख गया। और दिख भी गया ये पीयू के जेड से जुकीनी हेल्दी। दिन भर आपने ऐसा खाया ना खाना, अच्छे से खाओ। आयु बॉन एपेटीटो Bon appetit। एपेटीट। अच्छा ठीक है, मैं भी सीख गया। जोर लगा के खुल गया। अरे ये तो मैंगो फ्लेवर्ड है। हाँ कोई बात नहीं, मेरा मन नहीं कर रहा एक्चुअली खाने का। क्यों? पेट भर चुका है पूरा दिन खाते खाते। जुकीनी भी खा रही है। जुकीनी। ठंड पै गई। ये हम है ना रैबिट्स के लिए बचा लेते हैं, बेचारे रैबिट्स कुछ नहीं खा पाए। हम रैबिट्स को भी तो खिलाएंगे। हम खा लिया सारा दिन हमने, खा टेस्ट कर लेंगे। लिया। बताओ हमारे रैबिट्स भी कितने मतलब वो हैं, जुकीनी खा रहे हैं, इंटरनेशनल सब्जी। और क्या, उनको भी खिलाएंगे। जब हम अच्छे से चैलेंज करेंगे तो उनको भी तो खिलाए। हाँ। वो भी हमारे फैमिली मेंबर है। फ्रेंड्स, आज मेरे को इतनी सारी चीजें खाने में बहुत मजा आया। और मेरी तो पार्टी हो गई। फ्रेंड्स, आप कमेंट करके बताना आपको 26 डिशेस में से सबसे अच्छी डिश कौन सी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।